Hey guys, welcome back to the part 3 of the personality rebuild. जो सेकंड पार्ट था उसमें आपने देखा कि इंजन रिबिल्ड हमने कंप्लीट कर दिया था. अभी जो फाइनल पार्ट है उसमें हम बाकी की बाइक को असेंबल करने वाले हैं. सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड. ऑलराइट गाइस, जो सबसे पहले जितने भी छोटे छोटे पार्ट्स हैं उनकी जो प्री असेंबली का प्रोसेस है वो होने वाला है. उसके बाद इन सारे पार्ट्स को एक साथ चैसी के अंदर फिट करना स्टार्ट करेंगे. तो लेट्स स्टार्ट विद द प्री असेंबली फर्स्ट.
ऑलराइट गाइस, दैट्स अबाउट दिस वीडियो। अभी जो नेक्स्ट वाला पार्ट इसका आएगा उसमें इसकी पेंट की जो पॉलिशिंग और डिटेलिंग होनी बाकी है, इसके स्टिकर्स वगैरह लगाने बाकी है और कुछ एक दो चीजें जैसे कि लेफ्ट साइड की हैंड ग्रिप है, आगे का ब्रेक लीवर है। सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट वीडियो गाइस। अभी उसमें आने में थोड़ा टाइम लगेगा बिकॉज इसको पेंट को पहले क्योर करेंगे, उसके बाद इसकी पॉलिशिंग और जो बफिंग वाला जो पार्ट है वो उसके बाद ही होगा। सो मीनवाइल और वीडियोस आती रहेंगी और इसकी जो कॉस्ट है उसकी भी रिवीलिंग होगी। सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट वीडियो। अंटिल देन, बाय बाय।